तो भाई हाँ तो लर्निंग हो ना तो जो तो लाइसेंस होगी तो ये फिर टाइटल के को दिखा दे कि भाई हो मेरा चलो ना। हाय दोस्तों, कैसे आप सबका फिर से स्वागत है मैंने एक ब्लॉग में। चलिए दिखाते हैं एक एक्सीडेंट बाइक जो काफ़ी दिन से रखा हुआ था, आज इसका अप्रूवल आया है, उसी का काम चल रहा है। ये सारा सामान बिखरा पड़ा है, इसी का सारा सामान नया सामान रहेगा। ये देख सकते हैं आप लोग। बिजली है नहीं होता अपन टाइटल में लेकर गाड़ी का सारा पार्ट पुर्जा खुल के बिखरा हुआ है, इसी का सारा सामान लगेगा। आज बाजार नहीं है, बाजार मंडी। हाँ हाँ और एक गाड़ी इधर रखा हुआ है, ये भी हमारा एक्सीडेंट बाइक गाड़ी है। इसका पीछे का देखिए लेवल चेंज हो रहा है इसका। इंजन गार्ड इतना दब तो है ना, तो देखिए बाहर भाग गया। साइलेंसर बैंड मारले कौन हिसाब से अपना इंजन अरे घिसड़ के लगला ना, हाईवा वाला। हां हाईवा वाला घिसड़ के लगला के बढ़िया वाला। हाईवा वाला संगठन का बोला गलत है। ऐसे होता है हम लोग का काम। और वीडियो में जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं अगले ब्लॉग में, दिखाएंगे आप सबको एक्सीडेंट बाइक ही दिखाएंगे, मॉडल बाइक सब।